कैसे हैं आप लोग। तो गाइस मैं बात करने जा रहा हूँ नूब ट्यूब की। तो गाइस आप जानते होंगे नूब ट्यूब को, उनको सबसे घटिया यूट्यूबर लगता है अभी तक का। तो इसको आज मैं इसके बारे में कुछ सीक्रेट्स बताने वाला हूँ। तो सीक्रेट जानने के लिए अगर आप तैयार हो तो वाली सबकी तारीफ ही मारता है स्ट्रीमर्स लिए। भाई कैरी मिनाटी भाई है और ये कहता है अपने को रोस्टर, और अपने आप सबको दिखाता है ऊंचा, अपने फैन उड़ाने के लिए ऊंचा दिखाता है अपने आप को। बस अभी तक आपने इसके यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर रहे थे तो अनसब्सक्राइब कर दो, किसी लाया के लिए। एक पिछली वीडियो में मेरी आई थी जिसमें मैं एक बंदे को रोस्ट करा, उसने मेरा आदमी मेरी वीडियो उसको ब्लिस मार दिया था, तो उसी वजह से मेरी भी चली गई थी वीडियो। तो मैं ये वाली वीडियो बनाता हूँ उसको। और भाई मानते हैं भाई गॉड है हमारा भाई, बहुत सारे बन गए हैं। बहुत शाउट भी है, स्काउट है, सब बड़े हैं भाई। तो पबजी खेल रहे हैं। और अब भाई अब सबसे बड़ी न्यूज़ आने वाली है क्योंकि पबजी बैन होने वाला है। तो अब तो भाई गॉड वॉड तो रहेगा ही नहीं, कोई भी रहेगा नहीं गॉड। और मैं ट्रिक बताइए, इससे रुक भी सकता है शायद, इसका भी कंफर्म नहीं हो सकता, पर रुक सकता है। तो ये बताते हैं भाई, ये डायनामो से अच्छा खेलता है। डायनामो सीखने के लिए ये ड्रिंके खाना पीना सब छोड़ देते हैं, क्या क्या नहीं छोड़ा है। तो भाई जानते हैं इन्होंने बहुत चमत्कार किए हैं। तो और ये बोलते हैं इसकी जादुई शक्तियाँ, क्या करेगा जादुई शक्ति का। भाई तेरे को कुछ आता नहीं तो दूसरे को परेशान कर, मतलब सामने वाला सीखना करे तो सीख नहीं सकता, तेरी वजह से नहीं बोली थी भाई। वो गचू बोल रहा है, वो तो तेरे को खुजली मची नहीं, तेरे को खुजली मची देगा, तेरे फिर हिला जा रहा है क्या। अरे भाई उसने बनाया, वो नहीं बोल सकता, जब तू बोलेगा भाई देख तेरे को ना तो खेलना आता है, बहुत डायनामो के सामने कोई छोटी छोटी की औकात नहीं है। तो अपनी औकात दिखाने के लिए ऊपर मत करे। और क्या करते हमारे गॉड कैरी मिनाटी जी रोस्ट करना, तेरे को खुद को कुछ रोस्ट करना नहीं आता है, बस बोल के वीडियो दिखाता है। और डायनामो को स्पेशली डायनामो को इतना नीचा दिखाता है ये बंदा कि हद हो जाती है। मतलब क्या ही कहें, डायनामो को इतना नीचा दिखाते हैं ये लोग। बोलते हैं कि डायनामो भाई मैं रोस्ट कर देता हूँ, ये रोस्ट होता है। फिर तो ऐसा कर हगले उसके बाद कहेगा मैंने हग लिया और मैं हगले हक के रोस्ट करूँगा। अबे छिले हुए अंडे तो क्या कर लेगा। डायनामो एक ऐसा आदमी है जो तेरे को पबजी में छोड़, तेरे को एक कैरी मिनाटी को एक भेजेगा ना, तो वही रोस्ट हो जाएगा भाई। वो तो एक सेकंड में रोस्ट करेगा, तू इतना है नहीं, जूता है भी सामने उसके, ना तो डायनामो के सामने कैरी मिनाटी कुछ नहीं है, तू डब्बा है यहाँ पे, समझा। ना तो 1 मिलियन ही है, कैरी मिनाटी 25-24 में बैठा हुआ है। और तेरे को ऐसा रोस्ट करेगा ना, तेरी सारी हवाएं निकल जाएंगी और तू बिलीव नहीं कर सकते, तुम सब बिलीव नहीं कर पाओगे कि खाना पीना छोड़ा, हगना छोड़ दिया था और नहाना छोड़ दिया। तो भाई आप समझ लो किस टाइप का बंदा है, इसने सब छोड़ दिया वजह से, इसलिए लोग सुसाइड करने लग गए इसकी वजह से। तो खाना पीना सोना सब छोड़ देते हैं और फिर बोलते हैं अरे, और फिर बोलते हैं काचो हद है भाई। तू क्या कौन सी खेत के मूली है जो खेलना वेलना आता है, दूसरे को क्यों परेशान कर रहा है। डायनामो फोटो दिखा के हमारे को क्यों परेशान कर रहा है। अब डायनामो से पूछते हैं कि आप प्रो कैसे खेलते हैं। डायनामो सीजन 2 से खेल रहा है तो भाई उसका गेम तो ऑब्वियसली अच्छा ही होगा ना यार, कौन सा गंदा होगा। जब डायनामो भाई एक अच्छा खेलने वाला है, पीसी में खेलता है और कितने तगड़े ग्राफिक्स में खेलो भाई, प्लेयर बना तो भाई आसान होता है, सब मिल जाता है। तो और वो बहुत मेहनत लगती है समय, अपने चैनल को बढ़ाने में कितना मेहनत लगती है। अब साले दूसरे को बढ़ाइयाँ करके बंदे ऐसे देख लेते हैं, उसके बाद फालतू में सब्सक्राइब कर दो। और भाई अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा ना यूट्यूबर को, भाई प्लीज़ अनसब्सक्राइब कर दो, किसी के लायक नहीं है। और अभी थानोस को डायनामो बताता है, चलो ठीक है थानोस के नाम पे डायनामो आ सकता है, पर भाई क्या मतलब क्या, वो भाई पीछे पे खेलता है। देखो शक्ल देखो उसकी, इसकी घटिया शक्ल तो किसी टट्टी वाले के नहीं थी, किसके निकल ली है। और भाई समझ नहीं आता ये है कौन, मतलब कौन है ये नूब ट्यूबर। अबे नूब तो तू बचपन से था, मैं जानता हूँ। तूने तो पबजी में भी नूब कर रखा है, तू सब में नूब है, यूट्यूब में नूब, सब में नूब। टिकटॉक करेगा तो यूट्यूब वाले लात मार के बाहर निकालेंगे। तो ये औकात। और देखो भाई स्लो मोशन में दिखाता है कि हम प्रो हैं। अब तुम बताओ भाई ये है क्या, मुझे पहले समझ नहीं आता है क्या। ये अपने आप को प्रो दिखाने की इसकी बहुत कोशिश कर रही है। इस बंदे को देखकर मुझे बहुत अभी याद आ गई प्लस आया। तो गाइस मैं आपको एक और अपडेट देना चाहता हूँ मेरे बारे में। गाइस अब मेरी नई वीडियो आएगी,
फ्री फायर के ऊपर, उसको हम करेंगे रोज। तो गाइस वो फ्री फायर ने भी बहुत कॉपीज करे, तो उसके मैं खुलावा करके रहूँगा, ये आप देख लेना। तो अभी इसके ऊपर आता है भाई, हेल्थ कम हो गई हमारे को दिखता है भाई 1 HP 2 HP 3 HP, इससे ज़्यादा किसी की हेल्थ कम नहीं होगी। तो भाई आप समझो तो क्या करेगा, तोड़ेगा, मारेगा, फिर ये वहाँ सामने जाके खड़ा हो जाएगा, और खड़ा होने के बाद बगल से इशू वाला और नो चिल्लाया। तो गाइस अगर आपने